Good morning, my dear students, and welcome to today's video lesson. Dear students, I hope all of you are healthy and you are taking care of your health. Okay, please stay safe in these times and keep others also safe around you. Dear students, I want to remind you once again that all of you have to complete your notebooks. Okay, so please do that at the earliest. Your notebooks, they are due for checking in the month of September. Okay, so please complete your notebooks well before that. Okay, though I have been asking you to complete your notebooks regularly, but still, if anyone has not done it, now is the time when you can do it, and you must do it. Okay, and very soon we'll have your exams as well, so please study a bit more. And if you are facing any problems in the subject of English, please talk to me and I'll be very happy to help you. Okay, so let's start today's lesson. So dear students, we have been reading The Happy Prince. Okay, The Happy Prince has been written by whom? Oscar Wilde. Okay, the Irish writer Oscar Wilde. Okay, so what has happened in the story up to now? We have got to know of that there is a happy statue of a happy prince on the top of a hill. Okay, but the happy prince, he was sad. Why he was sad? Because he could see all the misery of his city. Then a little swallow comes for rest and the happy prince takes help from him. Okay, he sees that there is a seamstress whose son is very sick. Okay, whose son is very sick, he has a fever. So the happy prince asks the swallow to take out the ruby in the hilt of his sword and give it to the seamstress. Okay, so the swallow, he did the same, and then he was ready to fly away with it. Okay, so he flies away with it, and then he overhears a young lady complaining that the seamstresses, they are so lazy. Okay, why she said that? Because she was not at all concerned about the seamstress or her problems. Okay, so well, we are going to read forward now, and I hope all of you are ready to learn something new today. Okay, so please open your book Moments and open the chapter Happy Prince, page number 30. Okay, so I'll be just starting with a few lines which we did earlier. I hope my dress will be ready in time for the state ball, she said. I have ordered flowers to be embroidered on it, but the seamstresses are so lazy. Okay, now let's read further. He passed over the river. Who is he here? The swallow. Okay, the swallow is he. He passed over the river and saw the lanterns hanging on the masts of the ships. Lanterns kya hoti hain? Jin jo pehle ke time mein जिन जो लाइट के सोर्स के लिए यूज की जाती थी. ओके, काइंड ऑफ उनको, मतलब उनमें ग्लास होता था. ओके, में ग्लास होता था और ग्लास के अंदर एक ऑयल का लैम्प, ऑयल का दिया जल रहा होता था. ओके, तेल का एक दिया जल रहा होता था और ग्लास होता था. ओके, सो दोज आर लैंटर्न्स. ओके, एंड द लैंटर्न्स दे वर हैंगिंग वेयर ऑन द मास्ट ऑफ शिप. मास्ट क्या होता है? जहाँ वो एरिया जहाँ पे जो काफ़ी हाई होता है और जहाँ पे हम उनका कपड़ा वगैरह बांधते हैं ताकि विंड
की पावर यूज कर सके और वो चल सके, ओके शिप चल सके, ओके। एट लास्ट ही केम टू द पुअर वुमन्स हाउस एंड लुक्ड इन, ओके। सो नाउ द स्वॉलो ही इज वेयर, ही इज इन द पुअर वुमन्स हाउस, ही इज इन द हाउस ऑफ द सीमस्ट्रेस, ओके। जो वो सीमस्ट्रेस थी जिसका बेटा बीमार था, जिसके बेटे को फीवर था, वो उसके घर में आ गया है। द बॉय वॉज टॉसिंग फीवरिशली ऑन हिज बेड, सो वो जो बॉय था वो फीवर की वजह से करवटे बदल रहा था, ओके। एंड द मदर हैड फॉलन अस्लीप, शी वॉज सो टायर्ड, ओके। वो बहुत ही टायर्ड थी ऑब्वियसली, क्योंकि उसने बहुत सारी एम्ब्रॉयडरी करी है, सो शी हैड फॉलन अस्लीप, वो सो गई थी। इन ही हॉप्ड, सो वो अंदर कूदा, ओके, जैसे कूदते हैं बर्ड्स, हल्का सा जंप लिया उसने, लिटिल जंप लिया। एंड लेड द ग्रेट रूबी ऑन द टेबल बिसाइड द वुमन्स थिम्बल, सो उसने ग्रेट रूबी को कहाँ रखा, वो जो बड़ा रूबी था उसने उस टेबल पे रख दिया जहाँ पे उस औरत का थिम्बल रखा होता है। थिम्बल क्या होता है, सुई से बचाने के लिए एक कैप होती है जो टेलर्स पहनते हैं, ओके, फिंगर थंब के ऊपर या किसी भी फिंगर के ऊपर वो कैप पहन के, पहनने से वो सुई जो है वो चुभती नहीं है, ओके। देन ही फ्लू जेंटली राउंड द बेड, ओके, सो ही फ्लू राउंड द बेड, वो बेड के चारों तरफ आराम से वो घुमा। फैनिंग द बॉयज फॉरहेड विद हिज विंग्स, सो उसने अपने विंग्स को ऐसे यूज किया जैसे एक फैन होता है, ओके, फैन की तरह यूज किया उसने और बॉय के फॉरहेड के पास उसने उनको अपने विंग्स को हिलाया। हाउ कूल आई फील, सेड द बॉय, सो द बॉय ही स्टार्टेड फीलिंग वेरी कूल इंस्टेंटली। आई मस्ट बी गेटिंग बेटर, ओके, सो ही वॉज, सो नाउ सी ही बिकेम क्वाइट पॉजिटिव, ही बिकेम क्वाइट हैप्पी दैट ओ यस नाउ आई एम गेटिंग बेटर। एंड ही सैंक इन टू अ डिलीशियस स्लम्बर, ओके, सो ही सैंक इन टू अ डिलीशियस स्लम्बर, स्लम्बर मीन्स स्लीप, वो एक बहुत ही रिलैक्सिंग स्लीप में सो गया। देन द स्वॉलो फ्लू बैक टू द हैप्पी प्रिंस एंड टोल्ड हिम वट ही हैड डन, सो नाउ द स्वॉलो, इवन दो ही वॉज नॉट कंसर्न फॉर द बॉय, ही डिड फैन हिम, ओके, उसने उसके तरफ वो फैनिंग करी, ओके, एंड नाउ ही टोल्ड द हैप्पी प्रिंस, उसने हैप्पी प्रिंस को बताया कि उसने क्या किया। इट इज क्यूरियस, क्यूरियस मीन्स स्ट्रेंज, ओके, इट इज समथिंग यू नो विच मस्ट बी नोन, ही रिमार्क्ड, सो नाउ द स्वॉलो, व्हाट इज ही सेइंग, इट इज क्यूरियस बट आई फील क्वाइट वार्म नाउ, ओके, मुझे बहुत ही गर्म फील हो रहा है, ऑल्दो इट इज सो कोल्ड, मुझे गर्म फील हो रहा है जबकि ठंड है, ओके, सो इट्स क्वाइट कोल्ड बट द स्वॉलो ही इज फीलिंग क्वाइट कोल्ड। दैट इज बिकॉज यू हैव डन अ गुड एक्शन, ओके, सो व्हाई इज इट, सेड द प्रिंस, द प्रिंस ही हैज सेड दैट बिकॉज यू हैव डन अ गुड एक्शन दैट्स व्हाई यू आर फीलिंग warm even though it's cold. And the little swallow began to think and then fell asleep, so the swallow, he started to think but he soon fell asleep, okay, was so gaya, thinking always made him sleepy, so thinking made him sleepy. Is there anyone who feels sleepy because of thinking? I hope not, okay, then I think most of you will be sleeping or that someone must be sleeping, but I think studying might be making you feel sleepy, huh? Is there someone who feels sleepy by studying? I hope not, okay, beta, because your exams are coming and if you will sleep at this time, then even in your exam you have to sleep for the 2 hours, okay?
for the duration of 2 hours for which your exam will be conducted. I hope you don't sleep at that time. Okay. When day broke means jab subah hui, okay, jab din hua. He flew down to the river and had a bath. So the swallow, he flew down to the river and took a bath. Tonight I go to the Egypt, said the swallow. Okay. So he decided that tonight I will go to Egypt. Okay. Said the swallow, and he was in high spirits at the prospect. Okay. Prospect means possibility. So being in high spirits means khush hona. He was very happy. Okay. He was very much confident and positive because of the possibility of going to Egypt. He visited all the monuments and sat a long time on the top of the church steeple. Okay. So jo city mein jitne monuments the usne wo ghoom ke dekhe. Okay. And he sat for a very long time on the top of a church steeple. Church steeple kya hoti hai? Church ka jo wo round jo uska high area hota hai. Okay. Jaise churches mein triangular high area hota hai jo upar bana hua hota hai. Okay. Usko kehte hai steeple. When the moon rose, he flew back to the happy prince. Okay. So when the moon rose, he flew back to the happy prince. Have you any commissions for Egypt? Commissions means work. So now the swallow is asking, do you have any work for Egypt? He cried, I am just starting. So wo chilla ke usne bola ki, do you have any work for Egypt? I am just starting. He was starting on his journey. Okay, वो अपनी journey की start कर रहा था. Swallow, swallow, little swallow, said the prince. Will you stay with me one night longer? Now see again, the prince is saying what he said earlier to the swallow, that will you stay with me for one more night? Okay. वो चाहता है कि जो स्वॉलो है वो उसके साथ एक रात और रुके. He is asking him to stay once again. I am waited for in Egypt, answered the swallow. So again the swallow, he has said that okay, someone is waiting for me in Egypt. Okay, there are my friends. कोई मेरा इंतजार कर रहा है कहाँ पर? Egypt में. Swallow, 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 little swallow, said the prince. Far away across the city, I see a young man in a garret. So, city ke ko par karke, okay, city ke dusre kinare par, he sees a young man in a garret. What is garret? A small room on roof. He is leaning over. Leaning over means chuka hua hai. Wo aise झुका हुआ है. He is leaning over a desk covered with papers, and in the glass by his side there is a bunch of withered violets. So एक glass है उसके साइड में रखा हुआ, और उस glass में क्या है? Withered. Withered means to become weak. जो weak हो गए हैं, बहुत ही पुराने हो गए हैं, old हो गए हैं. So what's there? Withered violets. Violets क्या होते हैं? एक type के फ्लावर होते हैं. ओके. हिज हेयर इज ब्राउन एंड क्रिस्प. ओके, उसके बाल जो है वो ब्राउन है और क्रिस्प है. क्रिस्प मीन्स हार्ड. ओके. एंड हिज लिप्स आर रेड एज अ पॉमग्रेनेट. पॉमग्रेनेट क्या होता है? अनार. ओके. सो उसके लिप्स जो है वो अनार के जैसे ही रेड है. एंड ही हैज लार्ज एंड ड्रीमी आईज. So his eyes, they are very large and dreamy. He is trying to finish a play for the director of the theater. So what is he doing? He is trying to finish a play. And he's the place for the director of the theater. But he is too cold to write anymore.
सो ही इज टू कोल्ड टू राइट, बहुत ज्यादा ठंड लग रही है उसे और वो लिख नहीं पा रहा है. देयर इज नो फायर इन द ग्रेट. ग्रेट क्या होता है? एक टाइप का चूल्हा होता है. ओके, लाइक जैसे एंगीटी यू कैन अंडरस्टैंड, जो रूम में रखते हैं और उससे फायर निकलते हैं, उससे हीट निकलती है. एंड हंगर हैज मेड हिम फेंट. फेंट सो भूख की वजह से उसे चक्कर आ गए हैं. आई विल वेट विद यू वन नाइट लॉन्गर. सो नाउ द स्वॉलो ही इज बीइंग सो नाइस, है ना. वो उसने देखो सी उसने अपना प्लान अब सेकेंड टाइम फिर से कैंसिल कर दिया. ही इज ही बीइंग नाइस, आंसर मी, इज ही बीइंग नाइस? यस, ही इज बीइंग वेरी नाइस. ओके, सेड द स्वॉलो हु रियली हैड अ गुड हार्ट. सी दिस इज हैज कम आउट, इवन द राइटर ही हैज सेड दैट द स्वॉलो ही हैड अ रियली गुड हार्ट, उसका दिल बहुत अच्छा था. ही आस्क्ड इफ ही कुड टेक अनदर रूबी टू द यंग प्ले राइट. सो नाउ द स्वॉलो ही आस्क्ड कि अगर एक और रूबी है तो मैं प्ले, तो वो जो प्ले लिख रहा है लड़का, जो प्ले राइट कौन होता है, जो प्ले लिखता है, ओके, तो मैं उसके पास एक और रूबी ले जाता हूँ. अलास आई हैव नो रूबी नाउ. सो वो कह रहे कि नहीं, मेरे पास अब रूबी नहीं है. माई आईज आर ऑल दैट आई हैव लेफ्ट. सो द ओनली थिंग विच इज लेफ्ट नाउ इज वॉट इज लेफ्ट नाउ? आईज. सो द ओनली थिंग दैट इज लेफ्ट, ओनली द आईज आर लेफ्ट. ओके, दे आर मेड ऑफ रेयर सफायर्स विच वर ब्रॉट आउट ऑफ इंडिया 1,000 years ago. सो आउट ऑफ सो द ओनली थिंग विच इज लेफ्ट नाउ इज दैट्स द रेयर सफायर्स. ओके, द सफायर्स विच वर ब्रॉट आउट ऑफ इंडिया. ओके, वो सफायर्स को इंडिया से निकाल के लाया गया था. He ordered the swallow to pluck out one of them and take it to the playwright. So he has ordered the swallow to pluck out. Pluck out means कि उसको में से निकाल लो, खींच के निकाल लो. Okay? और उसको कहाँ ले जाओ? Playwright के पास, जो वो play लिख रहा है young लड़का, उसके पास ले जाओ. He will sell it to the jeweler and buy firewood and finish his play. Okay? So the prince, he has clearly said that what will happen then, the ruby, the sapphire, it can be sold to a jeweler and then he will be able to finish his play. Okay, dear prince, said the swallow, I cannot do that, and he began to weep. See, जो स्वॉलो है उसको कितना बैड फील हो रहा है, उसे कितना बुरा लग रहा है कि बेचारा प्रिंस जो है ये अपनी आईज तक निकाल के देने के लिए रेडी हो गया है, है ना. कितना सैक्रिफाइस कर रहा है वो, कितना ज्यादा पेन फील कर रहा है कि वो अपनी आईज तक निकलवा रहा है किसके लिए, ताकि किसी और का बेनिफिट हो. स्वॉलो स्वॉलो लिटिल स्वॉलो, सेड द प्रिंस. So, now the prince, what is he saying? Swallow, swallow, little swallow, do as I command you. So, do as my order. जो मैं order दे रहा हूँ, मेरे order के according, तुम वैसा ही करो बिल्कुल, okay? So, the swallow plucked out the prince's eye and flew away to the young man's garret. So, फिर स्वालू ने क्या किया, ही प्लग्ड आउट, ही टुक आउट द आई ऑफ द प्रिंस. ओके, एंड देन ही फ्लू अवे टू द यंग मैन्स गैरेट. अब वो कहाँ जा रहा है, जो यंग आदमी कमरे में, जिस जो रूफ के ऊपर जो वो कमरा बना हुआ है, छत के ऊपर जो कमरा बना हुआ है उसमें वो आदमी है, वो उसके पास जा रहा है. इट वॉज ईजी इनफ टू गेट इन एज देर वॉज अ होल इन द रूफ. सो जो वो गैरेट था, जो वो रूम था जिसमें वो यंग मैन था, उसकी रूफ में भी एक छेद था. ओके, एंड थ्रू दैट इट वॉज वेरी इजी फॉर द स्वॉलो टू गेट इन. ओके, वो जो स्वॉलो था
उसके लिए वो बहुत ही इजीली वो उस रूफ में जो छत में जो वो छेद था उसके थ्रू यंग मैन के कमरे में घुस गया. ओके जो वो प्ले राइट था उसके कमरे में घुस गया. थ्रू दिस ही डार्टेड एंड केम इन टू द रूम. ही डार्टेड मीन्स डार्ट क्या होते हैं, जो वो फेंकने के एक गेम होता है डार्ट का. ओके एक बोर्ड होता है, यू माइट हैव सीन. ओके उस बोर्ड के ऊपर आप डार्ट्स फेंकते हैं एंड आपको एम के अकॉर्डिंग पॉइंट्स मिलते हैं. ओके जैसे जो रेड में फेंकते हैं उसे जैसे पूरा एक बड़ा सर्कल होता है तो सर्कल के बीच में एक रेड होता है, तो मैक्सिमम पॉइंट्स रेड में फेंकने के होता है, फिर अलग अलग तरीके से पॉइंट्स डिस्ट्रीब्यूट हुए होते हैं. सो सिमिलरली जैसे वो डार्ट्स जो हैं वो बहुत ही फास्ट होते हैं, तो सिमिलरली जो स्वॉलो था वो भी बहुत ही क्विकली एक बहुत स्पीड के साथ वो घुस गया रूम में. द यंग मैन हैड हिज हेड बरिड इन हिज हैंड्स. सो जो वो यंग मैन था उसने अपने हाथों के बीच में अपना सर रखा हुआ था. सो ही डिड नॉट हियर द फ्लटर ऑफ द बर्ड्स विंग. जो वो बर्ड था उसके जो विंग से फ्लटर हो रहा था, जो वो एक शार्प साउंड क्रिएट हो रही थी, उसने वो नहीं सुनी. जो फड़फड़ा रहे थे वो उसके विंग्स, उसने वो नहीं सुनी. एंड व्हेन ही लुक्ड अप ही फाउंड द ब्यूटीफुल सफायर लाइंग ऑन द विदर्ड वायलेट्स. सो जब उसने ऊपर उठ के देखा तो उसको क्या दिखाई दिया, जो वो ब्यूटीफुल सफायर दिखाई दिया उसे. और वो सफायर कहाँ रखा हुआ था, जो वो खराब हुए हुए फूल थे उनके ऊपर वो सफायर रखा हुआ था. ओके सो माय डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू रीड टिल हियर ओनली. ओके डियर स्टूडेंट्स, नाउ इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस, एनी कंफ्यूजन, एनीथिंग दैट यू वुड लाइक टू आस्क, देन प्लीज कमेंट हियर और यू कैन सेंड मी अ मैसेज और गिव मी अ कॉल. ओके एंड आई विल बी वेरी मच हैप्पी टू हेल्प यू. So dear students, this is our lesson for the day. Thank you.